जंगल की सबसे खतरनाक आवाजें जो आपको सुनाई दे तो तुरंत भाग जाना, क्योंकि ये आपकी जान भी ले सकती है। सबसे पहले अगर आप अमेज़न या किसी भी जंगल में घूमने जाते हो और आपको कोई तालाब दिखाई दे और ये आवाज सुनाई दे तो जल्दी से वहाँ से निकल लेना। दरअसल ये एक जहरीले मेंढक की आवाज थी जिसका नाम पॉइजन डार्ट फ्रॉग है, और इसे देखकर आप छूने की गलती जरूर करोगे, लेकिन ये आपकी आखिरी गलती होगी, क्योंकि ये दुनिया का सबसे जहरीला मेंढक है जो कि एक ही बार में अपने जहर से 10 इंसानों को मौत के घाट उतार सकता है। नेक्स्ट, अगर आप किसी घने जंगल में घूमने या पिकनिक के लिए गए हो और नेचर का आनंद ले रहे हो और तभी आपको ये आवाज सुनाई दे तो अपने आप को इस आवाज से जितना दूर हो सके उतना दूर ले जाओ, नहीं तो ये आवाज आप आखिरी बार सुनोगे, क्योंकि ये एक ग्रीन एनाकोंडा की आवाज है जो कि छोटे तालाबों में अपने शरीर को छिपाकर बैठे होते हैं और मौका मिलते ही